Hi guys, welcome to my channel. Okay, so in this video we'll cover up Supreme Court Junior Court Assistant टाइपिंग टेस्ट डिटेल्स. ठीक है, तो काफ़ी कैंडिडेट्स कह रहे थे कि जो सुप्रीम कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट होना है जूनियर कोर्ट असिस्टेंट का, तो उसके बारे में जो डिटेल्स है, जो मेन बातें हम लोग को ध्यान रखनी है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे. काफ़ी कैंडिडेट्स को डाउट्स आ रहे थे. सो लेट्स बिगिन. उससे पहले मैं बता देता हूँ, देखिए जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी हमारी वो NTA है. ठीक है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, वो एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है. तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि हमारा टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन हो सकता है या ऑफलाइन हो सकता है, लास्ट टाइम क्या रहा था एंड इस ईयर क्या रह सकता है. एंड जो NTA टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराता है, इससे पहले जो मैंने दिया था वो इलाहाबाद हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट दिया था, RO का जो होता है, और उसका मेरी 100% एक्यूरेसी आई थी. एक्चुअली टाइपिंग टेस्ट में जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट था उसमें भी मार्क्स थे टाइपिंग के, तो 50 मार्क्स थे. तो कैसे मेरे 50 आउट ऑफ 50 आए, सो विल डिस्कस दिस थिंग एंड कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है. सो लेट्स बिगिन. तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट जूनियर कोर्ट असिस्टेंट 4200 ग्रेड पे की जॉब है, लेवल 6 की, विच इज़ डिसेंट सैलरी. तो उसके बारे में टाइपिंग टेस्ट की डिटेल्स है. देखिए सबसे पहले आती है आपकी एक्यूरेसी आपको मिनिमम एक्यूरेसी कितनी चाहिए. 97% एक्यूरेसी इज़ रिक्वायर्ड फॉर ऑल ऑफ यू. ठीक है, इसमें कोई भी ये नहीं है कि अगर मैं जनरल का हूँ या आप कोई भी बच्चा रिजर्व कैटेगरी का है तो उसको इतना परसेंट अलाउ होगा. नहीं, ये SSC की तरह नहीं है. इसमें सबके लिए 97% मिनिमम एक्यूरेसी है और ये आपको लानी ही लानी है. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट थिंग इज़ स्पीड रिक्वायर्ड. कितनी स्पीड चाहिए हमें? 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए और सिर्फ इंग्लिश में चाहिए. तो हिंदी मीडियम कैंडिडेट्स ध्यान दें यहाँ पर कि इंग्लिश में ही टाइपिंग होगी, हिंदी में टाइपिंग नहीं होगी. राइट. नेक्स्ट थिंग इज नंबर ऑफ की स्ट्रोक्स. देखिए की स्ट्रोक्स एक्चुअल में अगर 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड अगर आपको चाहिए निकालनी है तो उसके लिए 1750 की स्ट्रोक्स आपको 10 मिनट में टाइप करने होंगे. बट एक्चुअल में कोर्ट एग्जाम्स में क्या होता है कि उसमें आपको एक्यूरेट जितने टाइप करना है, लाइक जितनी स्पीड रिक्वायर्ड है उतने नहीं देते हैं, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा होते हैं. क्योंकि अभी मैंने रिसेंटली दिल्ली हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट दिया था, तो उसका तो पेपर टू स्क्रीन हुआ था, बट उसमें इट वाज लाइक कि अगर मेरी 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी है तो 1750 ना होकर वो आप ये मान सकते हैं लगभग उसमें 3000 से ऊपर की स्ट्रोक्स थे. तो इतना आप मान सकते हैं कि कोर्ट की टाइपिंग में ये होता है कि आपको एक्स्ट्रा टाइप करवाएंगे, ये नहीं कि जितना दिया है उतना ही करना है. तो SSC जैसा नहीं है, इसमें ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं. ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं कि व्हेन विल आवर टाइपिंग टेस्ट बी हेल्ड. देखिए काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि कब होगा. नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन्ड है, मैंने नोटिफिकेशन जब आई थी तब भी डिस्कस किया था. टाइपिंग इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश में होगा. टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर विल बी कंडक्टेड ऑन द सेम डेट एंड प्लेस ऑफ द ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट. अब आपका ऑब्जेक्टिव कब होगा? ऑब्जेक्टिव जिस दिन होना है, एक्सपेक्टेड है कि जो आपका पेपर है सुप्रीम कोर्ट जूनियर कोर्ट असिस्टेंट का, वो अगस्त एंड या अगस्त मिड या यू कैन एक्सपेक्ट इन द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर. ठीक है, हो जाएगा तब तक. और जो ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट है, इसमें आपका एक तो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, उसके साथ आपका कंप्यूटर टेस्ट होगा, जो आपका कंप्यूटर की नॉलेज मांगी है उसके लिए भी अलग से टेस्ट है, और दोनों अलग से क्वालिफाई करने पड़ेंगे आपको. थर्ड थिंग इज़ आपका टाइपिंग टेस्ट, जो आपका सिर्फ इंग्लिश में होगा. तो ये तीनों पेपर साथ में होंगे. अगर आप क्वालिफाई करेंगे इन तीनों पेपर को, ऑब्जेक्टिव को भी, और ऑब्जेक्टिव आपका नॉर्मल जो कंप्यूटर वाला है वो, एंड टाइपिंग टेस्ट, इनको क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव होगा. डिस्क्रिप्टिव के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा नोटिफिकेशन में कि उस दिन होगा. एंड ऑब्वियस सी बात है, जब प्रीलिम्स आप क्लियर करेंगे तभी मेंस देंगे. तो जो डिस्क्रिप्टिव मेंस एग्जामिनेशन है वो आपका टाइपिंग क्लियर करने के बाद, जो ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट है नॉर्मल वाला, कंप्यूटर वाला एंड टाइपिंग, वो क्लियर करने के बाद होगा. ठीक है, आफ्टर दैट की क्या क्या चीज़ें हैं जिस पे हमें फोकस रखना है. देखिए एक्यूरेसी बहुत मैटर करेगी यहाँ पे. तो एक्यूरेसी आपको 97% लानी ही लानी है. तो घर पे कोशिश करिए कि आपकी 98 प्लस तो हो ही. ठीक है, 99 98 प्लस 100% ला रहे तो बहुत अच्छी बात है. मैंने चैनल पर और भी वीडियोस पढ़ी है कि मैंने लाइक कितने एग्ज़ाम्स में SSC हो गया या ARO हो गया, इलाहाबाद हाई कोर्ट हो गया,
तो कैसे 100% एक्यूरेसी अचीव करी वो आप देख सकते हैं, चैनल पर वीडियोज़ हैं। और लीगल वर्ड्स है कि लीगल वर्ड्स मैंने यहाँ क्यों लिखा है, अभी जब रिसेंटली मैंने दिल्ली हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट दिया था, एक्सपीरियंस शेयर किया हुआ है ऑलरेडी, उसमें देखिए कुछ लीगल वर्ड्स थे। अब वो मैं आपको बताऊंगा कि उनको प्रैक्टिस कहाँ से करना है आपको। अब लीगल वर्ड्स का ये नहीं है कि आप पूरे जजमेंट टाइप कर रहे हैं, नहीं, आपको जजमेंट टाइप नहीं करने हैं। जजमेंट में और भी चीज़ें दी होती हैं। तो लीगल वर्ड्स का मतलब है लाइक जैसे लिटिगेंट हो गया, एपीलेट हो गया, जुरिस्डिक्शन हो गया, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमारे टाइपिंग में आ सकते हैं। तो क्यों ना अगर हम उनको घर पे पहले से प्रैक्टिस करके जाएं। थर्ड पॉइंट इज प्रैक्टिस। अगर हम लीगल वर्ड्स को प्रैक्टिस करके जाएं और टाइपिंग के लिए देखिए, ये नहीं कि अगर आपकी अभी स्पीड नहीं है, लाइक बॉर्डर पे हैं 30-35 वर्ड पर मिनट, तो आप दिन भर टाइपिंग कर रहे हैं 4-4 घंटे, नहीं, ऐसे नहीं करना है, ऐसे नहीं होता है। अभी रिसेंटली रेलवे वाले बच्चों का भी टाइपिंग है, तो उसमें तो बैक स्पेस का बहुत इशू है, इसमें मैं बताऊँगा इसमें बैक स्पेस का क्या पंगा है। तो प्रैक्टिस आपको करनी है। गाइस, जो नेक्स्ट की पॉइंट्स है जिन पे हमको ध्यान रखना है, देखिए टाइपिंग आपका ऑनलाइन होगा ऑफलाइन। देखिए लास्ट टाइम जो 2017 की एज सपोज सुप्रीम कोर्ट की वैकेंसी थी, उसमें आपका ऑफलाइन ही हुआ था, ठीक है। तो इस बार क्या है कि एनटीए कंडक्ट करा रहा है, तो चांसेस हैं कि जो हमारा टाइपिंग टेस्ट है वो ऑनलाइन हो सकता है, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी जो लास्ट टाइम एनटीए ने कंडक्ट करवाया था वो आपका टाइपिंग ऑनलाइन हुआ था। तो चांसेस आर कि आपका ऑनलाइन हो सकता है। बाकी मैं आपको आगे भी बताऊँगा कि लाइक ऑफलाइन के लिए लाइक बुक है, तो आप बुक से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। वो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, अमेज़ॉन का लिंक या जो भी है, तो उसमें आप देख सकते हैं कि कौन सी लाइक अगर आपको ऑफलाइन प्रैक्टिस करनी है तो पेपर टू स्क्रीन के लिए आप क्या प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। एंड एमएस वर्ड में टाइपिंग होगी या किसी सॉफ्टवेयर पे होगी। देखिए हमारा जो दिल्ली हाई कोर्ट का हुआ था, जो कोर्ट एग्जाम्स की मैं बात कर रहा हूँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट का तो ऑनलाइन हुआ था एंड उस पर हमारा प्रॉपर सॉफ्टवेयर था एनटीए का, बट दिल्ली हाई कोर्ट का पेपर टू स्क्रीन था, तो वो एमएस वर्ड पे हुआ था। तो अभी कुछ कह नहीं सकते, बट एनटीए कंडक्ट करा रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि हमारा सॉफ्टवेयर पे ही टाइपिंग होगी, राइट। एंड नेक्स्ट पॉइंट इज़ कि टाइप ऑफ कंटेंट मैंने बताया, जो इलाहाबाद हाई कोर्ट में था वो बहुत बहुत इजी था, कुछ एजुकेशनल बेस्ड टॉपिक था एंड इट वाज टॉकिंग अबाउट राइट टू एजुकेशन, तो उसके बारे में था, बट लीगल वर्ड्स इतने नहीं थे। नेक्स्ट थिंग इज़ कि क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट की टाइपिंग है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका थोड़ा लीगल वर्ड्स आ सकता है। तो मैं आपको भी बताऊंगा कि आपको लीगल वर्ड्स कौन सी वेबसाइट से प्रैक्टिस करने हैं, राइट। कीबोर्ड आपका नॉर्मल है, जो भी लाइक डेल, एसर, लेनोवो, एचपी, इंटेक्स, प्रो डॉट, ठीक है, ये 5-6 कंपनी है, इन्हीं सब के होते हैं मोस्टली। तो इसमें इतनी टेंशन वाली बात नहीं है। जो भी आपके पास है, हार्ड कीबोर्ड एंड सॉफ्ट कीबोर्ड, जो हार्ड कीज़ एंड सॉफ्ट कीज़ हैं, अगर आप हार्ड पे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वेल एंड गुड, सॉफ्ट पे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो कोशिश करिए एक हार्ड वाला भी ले लीजिए, मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, ठीक है, वीडियो। उसके बाद इवैल्यूएशन, देखिए इवैल्यूएशन कैसे होगा, इसके लिए 97% एक्यूरेसी चाहिए। लाइक जो दिल्ली हाई कोर्ट में होता, उसमें जो टोटल नंबर ऑफ़ वर्ड्स आप टाइप कर रहे हैं उसका 3% अलाउ कर रहे थे। तो लाइक जैसे मान लो मैंने 500 वर्ड्स टाइप किए हैं, तो उसका 3% हो गया 15 वर्ड्स। तो 15 वर्ड्स की मिस्टेक्स अलाउड हैं। अगर 15 से मैं एक भी ज़्यादा करता हूँ तो मुझे डिसक्वालीफाई कर देंगे। तो यहाँ पर इसीलिए एक्यूरेसी बहुत मैटर करती है। एंड बिलीव इट गाइज, अगर आप एक्यूरेसी नहीं निकाल लें, अगर आपकी टाइपिंग स्पीड 50 प्लस है, 45 प्लस है, 55 है, लेकिन एक्यूरेसी नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है टाइपिंग का, एंड यू विल बी डिसक्वालीफाइड, राइट। नो वर्ड हाईलाइट, कोई भी वर्ड हाईलाइट नहीं होगा। एंड फुल बैक स्पेस है आपकी, ठीक है, फुल बैक स्पेस है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि 1 वर्ड बैक स्पेस है, बैक स्पेस काम करेगा नहीं, फुल बैक स्पेस है। और बेस्ट टाइपिंग सॉफ्टवेयर की कैसे है ये मैंने आपको ऑलरेडी बनाया हुआ है, और इस वीडियो की लाइक जो नोटिफिकेशन है इसकी भी वीडियो मैंने बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं कि आपको नेक्स्ट अब करना क्या है, ठीक है। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि देखिए ये मेरा एनटीए का स्कोर कार्ड है जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का हुआ था, ARO का, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ अपना स्कोर कार्ड, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए पार्ट 1 लाइक नॉर्मल पेपर हुआ था, एंड ये थोड़ा PCS लेवल का पेपर था, तो काफ़ी मतलब लाइक मेरी PCS लेवल की प्रिपरेशन नहीं थी, तो मेरा आप जैसे कि देख सकते हैं पार्ट टू आपका टाइपिंग था, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट में आपका 50 मार्क्स का था, एंड यू कैन सी आई अचीव 50 आउट ऑफ 50। तो ये ऐसे मेरी 100% एक्यूरेसी आई, तभी मुझे फुल मार्क्स मिले। और जो मेरा एनटीए का लाइक जो भी नॉर्मलाइज स्कोर मिला वो मुझे 76.5 मिला आउट ऑफ 100, बट मुझे टाइपिंग में फुल स्कोर मिला था, राइट। ओके गाइज, सो नाउ आई लेट यू नो अबाउट अ वेबसाइट कॉल्ड typingwala.com। देखिए typingwala.com ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट है। इसमें क्या है कि लाइक इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो मैंने करा था प्रिपरेशन, वो इसी वेबसाइट से किया था, क्योंकि इसमें थोड़े बहुत जजमेंट्स भी थे।
तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपकी लीगल वर्ड्स की पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हिंदू एडिटोरियल का दिया हुआ है, एंड यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट जजमेंट है, गोलकनाथ केस एंड राम जन्मभूमि केस, केशवानंदा भारती केस, तो ये सब दिए हुए हैं, ठीक है। तो आप बस यही अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए इसमें 700 वर्ड्स है। अब जहाँ मैंने की स्ट्रोक्स की बात करी थी कि आपको मे भी हो सकता है कि वो लोग 1750 की स्ट्रोक से ज़्यादा टाइप करने को बोलें, तो अगर उससे ज़्यादा हुआ तो आपको कंटिन्यूसली 10 मिनट तक टाइप करते रहना पड़ेगा। ये नहीं कि आप उसको जल्दी ख़त्म कर सकते हैं, तो ये चीज़ नहीं हो सकती। एंड मेक श्योर कि आप यहाँ पर डोंट हाईलाइट वर्ड्स को टिक कर दें, नहीं तो ये हाईलाइट होगा। इसको डोंट हाईलाइट वर्ड्स कर दें एंड डोंट हाईलाइट मिस्टेक्स भी क्लिक कर दें, ठीक है। एंड जो सेट टाइम है, टाइम लिमिट आपकी 10 मिनट्स रहनी चाहिए, ठीक है। तो 10 मिनट्स रहेगा तो वो आपका सही रहेगा, ठीक है। तो बस इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, एंड आई होप आई एम क्लियर ऑन दिस। टाइपिंग टेस्ट के लिए जो भी इन्फॉर्मेशन थी, जो भी गाइडलाइंस थी, वो आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की अगर आपने ये पूरी नहीं देखी है, तो इसमें मैंने बेसिक से कवर किया हुआ है, क्या ऐसा आपका डिस्क्रिप्टिव होगा एंड जो भी बेसिक बातें हैं, ठीक है। तो बस अब इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। बाकी अगर आपके कोई भी डाउट्स होते हैं टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग, आप पूछ सकते हैं। एंड मेक श्योर कि टाइपिंग को बहुत सीरियस लीजिए, क्योंकि सेम डे टाइपिंग एग्ज़ाम कंडक्ट होना है। आपको ऑब्जेक्टिव पेपर पे भी फोकस करना है एंड टाइपिंग पे भी करना है इक्वली। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड लाइक बॉर्डर लाइन पे है, 35 वर्ड पर मिनट के आसपास है, 34 है, 33 है या 30 है, तो आप दिन में कम से कम नहीं तो आपको 40 मिनट्स तो मिनिमम करना ही करना है, ठीक है। आप इतना ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लेना टाइपिंग को लेके, बट मिनिमम आपको 10-10 मिनट के 4 सेट तो लगाने हैं। अगर आपकी 40 प्लस है तो आप 10-10 मिनट के 2 सेट भी लगा सकते हैं, बट बी मेक श्योर कि आपकी एक्यूरेसी अच्छी आ रही हो। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो गाइस, थैंक यू सो मच, विश यू ऑल द बेस्ट, कीप लर्निंग, कीप एक्सप्लोरिंग एंड कीप टाइपिंग। थैंक यू।